यह लड़का अपने घर की साफ सफाई कर रहा था, लेकिन दोस्तों तभी कहीं से यह मोटा सा अजगर आता है। इसके बाद सफाई कर रहे लड़के की नजर उस सांप पर पड़ती है और वह उसको देखकर डर जाता है। फिर वह लड़का अपने सभी दोस्तों को बुलाकर लाता है, लेकिन दोस्तों जब तक उसके दोस्त आते हैं वह सांप वहाँ से फरार हो गया था। फिर वह लड़के उस सांप को इधर उधर ढूंढने लगते हैं, लेकिन तभी कोने में पड़े हुए इस सामान के पीछे से अजीबोगरीब आवाजें आती है, जिसके बाद यह सभी लड़के सामान को हटाने लगते हैं। लेकिन दोस्तों इससे पहले अगर आप लोग इंडिया से हैं तो वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि दोस्तों हम देखना चाहते हैं कि आखिर इंडिया के लोगों में कितनी पावर है। और सभी अदर कंट्री वाले वीडियो के नीचे कमेंट करना। दोस्तों कड़ी मशक्कत के बाद यह लड़के सांप को ढूंढ लेते हैं और फिर सांप को खाना पीना खिलाने के बाद जंगल में छोड़ देते हैं।